So guys, a very good morning, afternoon by the way, and welcome back to my channel. Hope you guys are doing great and fine guys. तो गाइस फ़िलहाल मैं मेरा बाइक में कुछ काम कराने जा रहा हूँ, मतलब इसका एयर फिल्टर जो है काफ़ी दिनों से चेंज नहीं किया था, तो वो सोच रहा हूँ ये चेंज करेंगे, और छोटा मोटा जो ख़राबी है मेरा बाइक में उसको दिखाएंगे फ़िलहाल। तो लेट्स गो गाइस। ऑटो वाला अंकल ने अच्छा सा जुगाड़ किया है देख सकते हैं, न्यूज़पेपर और टेप लगा के कुछ। तो गाइस फ़िलहाल पहुंचने वाला है, थोड़ा आगे में है बजाज का शोरूम। बांग्ला कुछ ऐसा है, आज ट्रैफिक कम है। तो फ़िलहाल गाइस बजाज का शोरूम पहुंच गया। काफ़ी सारे बाइक्स है अंदर। एयर फिल्टर चेंज करना था भाई, एयर फिल्टर। हाँ, और मेरा ब्रेक का भी कुछ इशू है गाइस, और मेरा चेन भी थोड़ा सा तो लूज़ कराना है, ज़्यादा टाइट कर दिया, बाहर मैंने करवाया था। फिलहाल गाइस देख सकते हैं काफ़ी सारे बाइक्स वगैरह सर्विसिंग के लिए रखा हुआ है। तो कभी कभी अगर ज़्यादा काम हो बाइक में तो 1-2 दिन लग जाता है आराम से। फ़िलहाल होप सो मुझे इतना ना लगे टाइम, क्योंकि छोटा ही काम करवाना है मुझे। ये वाला 2 मिनट मस्त लग रहा है। 400 इसका बैक रेस देखो, इतना छोटा सा। तो गाइस जिसका डर था वही हो गया। बोल रहा था काफ़ी सारे बाइक से तो लग जाएंगे टाइम। ही टोल्ड मी लाइक, उधर का जो मैकेनिक है उसने बोला कल आने के लिए 11 बजे। वैसे मुझे कल सुबह ही चाहिए गाड़ी, तो रखने को तो नहीं होगा। आगे देखता हूँ, आगे भी एक शोरूम है। तो गाइस इधर भी एक शोरूम है, लेट्स सी होगा कि नहीं। तो गाइस इधर भी टाइम लगेगा बोल दिया, अगर हो पाएगा तो बाहर ही करा लूँगा। तो फिलहाल गाइस एक छोटा सा राइड कर रहा हूँ बेंगलोर टाउन में। मेरा राइड में है बास्केटबॉल कोर्ट। तो फिलहाल मुझे जाना है राइट। वाह मस्त ट्रैफिक भाई, धूप तो बहुत ही मस्त तेज़ है आज। ये कैसा लोकेशन है भाई, ऐसा जाके और लेफ्ट टर्न होके सीधे और आना है बैक। तो गाइस जीपीएस ने गलत डायरेक्शन दिखा दिया था गाइस, बस उधर जाके फिर से घूमना पड़ा मुझे। There's a nice orange Thar। ये क्या है भाई, MGHDA Malabar, all the expensive stuffs। If I'm not wrong I have to go right। भाई दोनों गाड़ी को पुलिस वाले ने लगा दिया है नीचे, मोस्ट प्रोबेबली नो पार्किंग जोन में पार्क किया होगा। तो गाइस गोप्रो हेलमेट में माउंट करते ही लोगों का नज़र या क्या बोलते हैं अटेंशन जो है बहुत जल्दी कैप्चर हो जाता है। मतलब पता है गाइस आजकल यूट्यूब में बहुत सारे मोटो व्लॉगर्स आ चुके हैं, सो दैट्स द रीज़न। गाइस वो वाला जो मैं दुकान ढूंढ रहा हूँ गाइस वो आगे है गाइस, और जीपीएस पता नहीं यार पीछे कहीं और दिखा रहा था। सो डोंट ट्रस्ट जीपीएस 100%। इधर एक अच्छा सा हेलमेट का शॉप है, पावर स्पोर्ट। एक दिन स्पोर्ट्स बाइक लेने के बाद तो इधर ही आऊँगा हेलमेट खरीदने। तो गाइज़ ये वाला शोरूम में आया था ऑटो पोर्ट। तो इधर प्रीमियम कार से लेके एसयूवी एंड छोटा सीडान्स आपको मिल जाएंगे, but its price are on the higher sides, so going to another place। ओही स्ट्रे है या खुद का है पता नहीं, मस्त से जम मार रहा है। Interceptor 650 man,
इवन इसका पोजीशन काफ़ी एग्रेसिव है इस बाइक का भी। आई डोंट नो इफ द जीपीएस इज करेक्ट और इट्स फॉल्ट। ऐसे फॉलो करके आ रहा हूँ गाइस। काफ़ी सारे में बैंगलोर में सर्विसिंग सेंटर है फ़िलहाल, इधर भी देख सकते हैं। सो गाइस जीपीएस ने फिर से धोखा दे दिया। आई डोंट नो व्हाट्स हैपनिंग टू जीपीएस, इज नॉट वर्किंग करेक्टली। फ़िलहाल वो वाला चेरी ब्लॉसम का पेड़ देख के काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो गाइस लगभग आई सो अराउंड 10 to 15 BMs यू नो वेल ये छोटा सा राइड में, तो जस्ट यू नो बैंगलोर थिंग आई गेस। इसका प्राइस जो है गाइस कमेंट सेक्शन में बताना क्या होगा, कितना होगा। बाय द वे इट्स BMW 525D। I hope that's how it's pronounced. तो गाइस इधर भी एक है कार शोरूम, लेट्स चेक आउट हियर वंस। So guys, hope you guys enjoyed this vlog. Guys, I enjoyed riding around in and around Bangalore. तो गाइस फ़िलहाल मैं एक्चुअली प्री ओन वीडियोस बनाने का मन नहीं था कार्स का। सोचेंगे एक दिन अच्छे से आके बनाने के लिए कोशिश करूँगा प्री ओन कार्स के रिगार्डिंग। तो प्राइजेस आर ऑन द हायर साइड इन बैंगलोर, इट्स नॉट लाइक दिल्ली। मतलब काफ़ी मतलब दिल्ली में तो थोड़ा बहुत सस्ता मिलता है ऐसे सुना है, लेकिन बैंगलोर में आई डोंट नो, दैट्स व्हाट आई फील। Most of the cars are expensive though they are old and you know ridden मतलब बहुत चलाया हुआ है गाड़ी भी महंगा आ रहा है इधर। So that's what I observe and yeah guys, enjoyed today riding in the city. फिलहाल फ्यूल का एक स्टिक ख़त्म हो गया। पल्सर NS का माइलेज तो काफ़ी अच्छा है गाइस, नो डाउट।